Today is especially day for Arunachal Pradesh Congress Committee, being we are giving here official press briefing, especially on behalf of President Shriman Navam Tukiji. Our press briefing is like that. The Arunachal Pradesh Congress Committee outrightly condemned the application of Arunachal Pradesh Unlawful Activities Prevention Act, APAPU, against the social activist by the state government during the recent 72 hours bond call. APU APA must be used only under extraordinary circumstances where extreme law and order situation arises, and against a person with antecedent activities are against the state. The APPSC issue exposed the phenomenal failure of the state government. The state government has invoked the APU APA against the social activist during the recent 72 hours bond call, which is unfortunate and is uncalled for. The state government has arrested those social activists who have been vocal against the inaction of the government on APPSC paper leakage fiasco. This is against the spirit of democracy and freedom of expression. It is fact that the state government has proved to be failure in addressing the APPSC issue. Over the past 10 months, the state government remained clueless to address the issue comprehensively, and now trying to suppress the voice of the people with dictatorship rule. Why social activists are being treated like criminal and terrorists? Whom state government is trying to safeguard in APPSC PESCO? The voice of the people must be heard by the state government. Therefore, the Arunachal Pradesh Congress Committee demanded the approval of APU APA against the social activist and immediate unconditionally release of all the detainees. It is the duty of the government to resolve the problem instead of manipulation of the social activist by targeting individual with this kind of draconian law. Having said this, the Arunachal Pradesh Congress Committee further demanded the early reconstitution of APPSC, as the UPSC has already expressed denial to conduct the exam, and pave way for the conduct of the early civil service exemption in the state. The state cannot keep young aspirants deprived from their job opportunities for long and uncertain period. तो उसी के साथ साथ मैं यही भी कहेंगे कि जो स्थित सरकार ने जैसे हमारा यंग एस्पिरेंट कैंडिडेट आज दवा डालने का जो काम कर रहे हैं, मैं अरुणाचल प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से कंडेम करता हूँ. जो अरुणाचल प्रदेश अनलॉ एक्ट पुल प्रिवेंशन एक्ट जो कहाया गया है, ये नॉट ओनली बॉन्ड कॉलर, ये बॉन्ड कॉलर के लिए सिर्फ नहीं है. ये जो एक्ट जो बनाया गया है कि फॉर द कॉज ऑफ हमारा लोग के लिए, बल्कि हमारा लोग को इस तहत अपू अपा का तहत से जेल भराओ, 10 दिन रखो, 15 दिन रखो, 20 दिन रखो, 6 महीना रखो, 1 साल रखो, विदाउट माने केस रजिस्टर, ये तो मेंटली हरासमेंट है. हमारा जो आज सड़क में हमारा यंग एस्पिरेंट लोग रो रहे हैं जॉब के लिए, सरकार जॉब को बिक्री किया जाता है और लोग
इसको कतकताता है, तो जो लोग कतकताता है इसको अरेस्ट किया जाता है। मैं आपका माध्यम से हमारा देशवासियों को यही भी मैं बताएंगे, जैसे हमारा राहुल गांधी जी को गुजरात के कोर्ट, एक कोर्ट पे एक किसी का नाम लेने पर इनका एमपी पद जाना पड़ा। राहुल मेरा राहुल हमारा राहुल जी ने एक यंग लीडर है, फ्यूचर लीडर है, इनका क्या गलत था? इन्होंने बताया कि चूर कर रहा है, हमारा लोग का पैसा को चोरी करके फॉरेन भाग रहा है, यही तो बताया है। ये चीज हमारा अरुणाचल प्रदेश में आज ये हो रहा है ना, जो चोरी हो रहा है, ऐसे हो रहा है, इसके लिए जो आवाज उठा रहे उसको दबाने का जो कोशिश कर रहे हैं, इसको आज जो बता रहा है सरकार उसको काम नहीं करके उल्टा इसको अंदर घुसा घुसा के डरा डरा के, ये कहा तक जो आन लो एक्ट पुल, चलो ये एक्ट जो कि हमारा लोग के लिए बनाया गया था, हमारा प्रोटेक्शन के लिए बनाया था, परिवार को प्रोटेक्शन देने के लिए ये एक्ट बनाया था, जो लैंड इंक्रोचमेंट रहे उसको प्रोटेक्शन, हमारा क्वार्टर इंक्रोचमेंट हो रहा था उसके प्रोटेक्शन के लिए बनाया था। नॉट ओनली दिस लॉ इज नॉट ओनली फॉर वैनकोलर, सरकार ये जानना चाहिए। तो लोग बहुत लोग बोलता है कि ये कांग्रेस समय में बनाया था, कांग्रेस सरकार समय में बनाया, कांग्रेस समय में बनाया था, हमारे ये प्रिवेंशन के लिए बनाया था, नॉट टू किसी को उधर जीत घुसाने का, किसी को धोखा देने, धोखी देने का, ऐसे हमने नहीं बनाया। टू प्रोटेक्ट द पीपल, टू प्रोटेक्ट द लैंड, इसके लिए मैंने जो कानून, हमारा पार्टी ने जो कानून बनाया था, ये कानून बात लेके ये पैदा उठा उठा के हमारा ये स्टेट गवर्नमेंट आज जो बहुत, अगर सोशल एक्टिविस्ट को उसका आवाज को रुकाएगा तो ये देश क्या चलेगा, हमारा प्रदेश क्या होगा? कुछ दिन का बाद हमारा पार्टी को भी ये तहत के, ये लोग का तहत हमारा लोग को भी, हमें भी जेल डालेगा सरकार के खिलाफ अगर कहेगा तो, हमको भी डालेगा, हमारा पार्टी को भी डालेगा, डर डर के जीना पड़ा है। मैं आपका मीडियम से बताता हूँ कि हमारा देश आप जगिए, नॉट टू डिस्ट्रक्शन द सोसाइटी, लेकिन हमारा देश को जोड़ने के लिए, प्यार मोहब्बत बांटने के लिए, हमारा राहुल जी का जो प्रिंसिपल है ऐसे देखते तो सब गवर्नमेंट कभी नहीं चलेगा। इसलिए मैं स्टेट सरकार से यही मैं दरखास्त करता हूँ, अपील करता हूँ, काइंडली आप हमारा जितना लोग जो सोशल एक्टिविस्ट जिसको जो आज डिटेंशन करके रखा है, इमीडिएट रिलीज कीजिए, विदाउट मैंने अनकंडीशनली आप रिलीज कीजिए।